रानीवडे टोल प्लाजा पहुंचे हम लोग और यहाँ से और 1 hour 45 मिनट्स का जर्नी है। हम लोग रुके थे ताकि हम लोग अपने विंडशीटर्स पहन ले। बारिश हो गई और फिर वो प्रॉब्लम होता है राइड करने के लिए, तो मैंने बोला थोड़ा पहन लेते हैं। तो जैसे हम लोग ने पहन लिया बारिश बंद हो गई है। मॉर्निंग गाइज एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज का संडे मॉर्निंग राइड है टू अ हिल स्टेशन। थोड़ी देर में बताते हैं कि हम लोग आज कहाँ पर आए हैं। तो इफ़ यू सी द बैकग्राउंड इज़ अमेजिंग। यहाँ पे हल्की फुल्की बारिश हो रही है, नीचे एक नहर है, उसका आवाज़ आ रहा है। यहाँ पे हम लोग को पूरा क्लाउडी है। हम लोग का जो आज का डेस्टिनेशन है यहाँ से 6 किलोमीटर है। मैं यहाँ से जस्ट पास हो रहा था और जो व्यू था तो मुझसे रहा नहीं गया। मतलब श्रीराज ने बोला कि यार रुक जाते, यहाँ पे व्यू विथ, और सच में जो व्यू है मेरे बैकग्राउंड में बहुत सही। मतलब आगे राइड करना है मुझे, उसके बाद बहुत अच्छा और व्यू है। तो लेट्स गो। यहाँ का व्यू अभी दिखाते हैं। हम लोग जा रहे हैं दाबोसा वाटरफॉल्स जो है पालघर डिस्ट्रिक्ट में। अभी हम लोग आए विरार से, तो इट इज अराउंड 87 to 90 किलोमीटर्स विरार से। आने के लिए 4 घंटे लग गए हम लोग को यहाँ से, और 5 किलोमीटर और आगे जाने का है हम लोग को। द रोड्स आर नॉट गुड, तो बाइक पे भी जाना है तो 1 किलोमीटर जाने के लिए भी 3-4 मिनट लग रहे हैं हम लोग को। तो नाउ इट इज 5 किलोमीटर्स मोर। तो यहाँ से और कुछ 15 मिनट के आसपास। बट वी आर एक्साइटेड अबाउट द वाटरफॉल, क्योंकि काफी सारे इंस्टेंस अभी ऐसे हो गए कि हम लोग को वाटरफॉल देखने का मौका ही नहीं मिला आज भी। और नहीं तो क्या, बट इतना थकने का मतलब इतना थके नहीं है, बस खाली रास्ते ने थोड़ा स्लो कर दिया। इसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि बहुत ज्यादा टाइम से राइड कर रहे हैं। ये बस रोड ने थोड़ा सा थका दिया। हाँ, रोड बहुत खराब है यहाँ पे, बहुत ज्यादा खराब है। और हार्डली 5 किलोमीटर 15-20 मिनट में हम लोग को वाटरफॉल देखने मिलेगा। लेट्स गो। सो गाइस, वी हैव फाइनली रीच्ड द वाटरफॉल। इसका नाम है दाबोसा वाटरफॉल और व्यू है ये देखो। तो हम लोग पहुंचे हैं दाबोसा वाटरफॉल्स फाइनली आफ्टर लाइक 4 hours ऑफ राइड। तो संडे मॉर्निंग राइड काफी लंबा हुआ है। टॉप व्यू तो हो गया वाटरफॉल का देख के। अभी हम लोग जा रहे हैं बॉटम व्यू देखने के, बेस लेवल। द व्यू इज अमेजिंग, इट्स ब्रेथ टेकिंग। प्रॉपर स्टेप्स बनाए हुए हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं, तो चलो नीचे लेके चलते हैं आपको। You can either see the waterfall, the entire view of the waterfall from the top, या तो फिर नीचे से देख सकते हैं। तो नीचे जाने के लिए इन लोगों ने सीढ़ियां बनाई है। मेरे पीछे जो स्टेप्स दिख रहे हैं वो प्रॉपर स्टेप्स बनाए हुए हैं। तो ये एक सेफ्टी है यहाँ पे कि हम लोग यहाँ से प्रॉपरली नीचे जा सकते हैं। मैं जस्ट पहुंच गया। एक हार्डली 5 से 7 मिनट आपको उतरना है नीचे। मुझे लगा कि इसकी हाइट बहुत छोटी रहेगी, पर इसकी हाइट छोटी नहीं है, तो काफी ऊपर है, काफी ऊपर। और मैं आपको बस अभी पीछे का व्यू दिखाता हूँ। मैं सही है।
अब तक का ये सबसे बेस्ट वाटरफॉल है हम लोग का, अब तक का सबसे बेस्ट। So let's see how is the view from the base of the waterfall. को थोड़ा संभाल के उतरना पड़ेगा, बिकॉज उतरते उतरते कहीं इंसिडेंट ना हो जाए। Now the time is 8:30 in the morning and यहाँ पे कोई भी नहीं है, सब लोग ऊपर से व्यू देख के जा रहे हैं फ्रॉम द टॉप, कि नीचे कोई भी नहीं आ रहा है क्योंकि काफी सारी सीढ़ियां हैं जो टूट चुकी है, आई गेस बिकॉज ऑफ द लैंडस्लाइड। ड्यूरिंग मानसून दिस इज अ प्लेस यू शुड डेफिनेटली विजिट। लेट्स गो इवन मोर क्लोजर टू इट। तो चलो इवन क्लोजर लुक ऑफ द वाटरफॉल, क्या बोलते हैं, लेट्स गो इवन क्लोजर टू इट, चलो। हम लोग ये एज पे आ चुके हैं, इसके आगे नहीं जा सकते। आगे आप देख रहे हो पानी है, हम लोग पानी में जाएंगे, तो इसके आगे पानी में जाएंगे। आज का संडे मॉर्निंग राइड गाइस ऑसम, मतलब सुपर, फुल ऑन एनर्जी, मतलब हम लोग राइड करते हुए आ रहे थे तो सोच रहे थे कभी पहुंचेंगे, सिराज बोल रहे हैं और 13 मिनट है और 12 मिनट है, एक मिनट कम कर रहा है, और मुझे एक मिनट आने तक इतना मैं एक्साइटेड था, पर यहाँ पे आने के बाद जो व्यू देखा ना, मैंने छोड़ यार, ऐसे व्यू के लिए तो इतना राइड तो बनता है, चलेगा। 4 घंटे लगे, इट वाज वर्थ इट। जितना आसान नीचे जाना था उतना ही डिफिकल्ट ऊपर चढ़ना है। सांस फूल गई इन छोटी छोटी सीढ़ियों को चढ़ने के लिए। इट इज एज गुड एज आई एम ट्रैकिंग राइट नाउ। तो ये वाटरफॉल्स जितने ब्यूटीफुल है उतने ही डेंजरस भी है। द फोर्स ऑफ द वाटर इज ट्रिमेंडस। डोंट इवन थिंक अबाउट गोइंग टू स्विम ओवर देयर। ये तो मैं माउंटेन क्लाइंबिंग कर रहा हूँ आज भी। So we came from that place to this place and we have to go till the top. आज पता चलता है एसी में बैठने के कितने एनर्जी जरा भी नहीं बची है। दावोसा वाटरफॉल से हम लोग वापस आ गए हैं एंड नाउ वी आर हेडिंग टुवर्ड्स जवार। जवार इज अ हिल स्टेशन जो यहाँ से आधे घंटे की दूरी पर है। गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। ऐसा एनर्जी होना चाहिए, लेकिन इधर लाइट्स नहीं आ रहा था। हम लोग पहुंचे अभी खानीवड़े टोल प्लाजा पहुंचे हम लोग।
मैं बाइक चलाता हूँ। ड्राइवर साहब हमको लेके जा रहे हैं आगे। पूरे रास्ते जब हम लोग ने विंड शीटर पहना था तभी बारिश नहीं हुई, और अब जब विंड शीटर उतार दिया है तब बारिश हो रही है, और वो भी लगातार।